व्यूअर्स वेलकम बैक नाउ प्रोग्राम व्यूअर्स हुण आपां गलबात करन जा रहे हां पाकिस्तान दे हवाले नाल कि पाकिस्तान दी हुकूमत वल्लों ननकाना साहिब विखे बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी बनाउण अते पाकिस्तान विच सिख मैरिज एक्ट लागू करन संबंधी जिहड़ी पेशकदमी है उह होई है और इस संबंधी दुनिया भर दे 50 दे करीब सिख नुमाइंदियां नाल अज एक जूम मीटिंग होई जिस विच बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी दे वाइस चांसलर अते पाकिस्तान एवेक्यूज ट्रस्ट बोर्ड दे एडिशनल सैकटरी शामिल ने ਹੋਏ ਸੀ ਉਹ ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਅਪਡੇਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਅੱਛਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਫੇਥ ਹੈ ਤੇ ਰੱਬ 100 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ ਦਿੰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨੋ ਡਾਊਟ ਔਰ ਅਸੀਂ 1947 ਚ ਇੱਕ ਕੈਦ ਚੋਂ ਫਰੰਗੀ ਦੀ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣਵਾਦੀਆਂ ਦੀ ਕੈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਕੌਮ ਕਿਵੇਂ ਘਰੋਂ ਬੇਕਾਰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ 40% ਲੋਕ ਸਭ ਕੁਛ ਛੱਡ ਛਡਾ ਕੇ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇੱਧਰ ਆਏ ਔਰ ਜੋ ਕੁਛ ਛੱਡਿਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਕੀਮਤੀ ਸਰਮਾਇਆ 174 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸਕ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਔਰ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਾਰੀ ਸਾਡੀ ਹੈਰੀਟੇਜ ਵਿਰਸੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਗੇਸੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਵਿਰਸਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਔਰ ਜਿਸ ਥਾਂ 'ਤੇ ਆਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਲਮੋਸਟ ਜਿਹੜਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਅਕਤੂਬਰ 1947 ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਟ੍ਰਾਈਬ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯਤਨ ਰਹੇ ਕਿ ਵੀ ਕਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਇੱਧਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੰਗੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਨਾ ਬਣਨ ਆਉਣ ਜਾਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕੀਤਾ ਜੱਥਿਆਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜੀ 3000 ਸਿੱਖ ਸਾਲ 'ਚ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਨਹਿਰੂ ਪੈਕਟ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 1000 ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਵੇਲੇ 1000 ਵਿਸਾਖੀ ਵੇਲੇ 500 ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਬਰਸੀ ਵੇਲੇ 500 ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਔਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੀ ਉੱਥੇ ਖਸਤਾ ਹਾਲ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਲਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਐਵੈਕੂਜ਼ ਟਰੱਸਟ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਬੋਰਡ ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਧਰ ਅਸੀਂ ਵਕਫ ਬੋਰਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਰਹੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਪਰ ਉੱਥੇ ਕਬਜ਼ੇ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਇਗਨੋਰ ਵੀ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ 1984 ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਖੋਲ੍ਹੀਆਂ ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਵਾਪਰਦਾ ਹੈ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਆਮਦ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਗੁੱਡਵਿਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਵੱਲ ਗੱਲ ਤੁਰਦੀ ਹੈ ਔਰ 1998 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ 98-99 ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੋਣ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਔਰ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਜ਼ੂਮ ਮੀਟਿੰਗ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤ ਹਮਦਰਦ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਕ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਇਕਦਾਰ ਕਰਾਮਤ ਚੀਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ 50 ਨੁਮਾਇੰਦਿਆਂ 'ਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ 2 ਦਰਜਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਕੋਈ ਆਪਸੀ ਗੁਫਤਗੂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਪਿਛਲੀ ਜ਼ੂਮ ਮੀਟਿੰਗ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਰ ਪੰਜਾਬ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਵਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਰ 2 ਮੁੱਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਬਾਕੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਅਪਡੇਟ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਤਾਂ 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸ਼ੌਕਤ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਉਦੋਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਔਰ ਉਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ 400 ਸਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਨ ਸੀ ਪਰ ਇਨ ਬਿਟਵੀਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੋਈ ਬਹੁਤੀ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇਹ ਹੋਇਆ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਮੂਵ ਕਰਕੇ ਮੁਰੀਦਕੇ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾਏ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾਏ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਰੀਡੋਰ ਮੁਕੰਮਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ 550 ਸਾਲਾ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਦਿਨ ਔਰ ਆਮਦ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਔਰ ਇਸ ਸਾਰੇ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਰੀਸਟੋਰੇਸ਼ਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਉਸ ਦੀ ਰਿਪੇਅਰ ਦੇ ਨਾਂ ਥੱਲੇ ਕੋਈ ਪੁਰਾਤਨਤਾ ਗਵਾਈ ਹੋਏ ਇਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਹੈ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰਤਾ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ 2 ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੁਸ਼ਰਫ ਰਜੀਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈਦਰ ਲਾ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਨ ਸੋ ਇੱਕ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਸਿੱਖ ਮੈਰਿਜ ਐਕਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇੱਕ ਇਸਲਾਮਿਕ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਪਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਕਲੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਹੈ ਸੀਟਾਂ ਦੀ
कि भी साढ़े जड़े मैरिजिज ने उन्होंने सैपरेट रजिस्ट्रेशन हो हालां इंडिया ने जड़ा आर्टिकल 25B है उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का उदे थले तो हिंदू मैरिज एक्ट उस तो बाद भावें लिया उन्होंने 1955-56 पर उन्होंने सारे जड़े एक्ट ने हिंदू सक्सैशन एक्ट मेंटेनेंस एक्ट मैरिज एक्ट वो सारे सानू हिंदू बनाते हैं। सो ये क्यों ऑर्डिनेंस तो आया अफजल हैदर जिवें मैं क्या लॉ मिनिस्टर के थले आया लेकिन 6 महीने तो बाद जो उसकी पार्लियामेंट ने रेटिफाई नहीं किया सैशन नहीं होया वो लैप्स हो गया और इहदा फिर एफर्ट दूसरी बार रमेश सिंह अरोड़ा जिहड़े पंजाब लैजिस्लेटिव असैम्बली दे विच मैंबर बने उन्होंने प्राइवेट मैंबर बिल लिआंदा और वो पास भी होया और उस सारे नाल रिलेटिड बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी का असी लास्ट वेले गल कीती सी कि किवें चौधरी मुहम्मद सरवर उन्होंने ऐलान किया कि भी उन्होंने बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी के लिए वाइस चांसलर जड़े ने उन्हों का ना और असगर अली जैदी जड़े बाहर साउथ कोरिया च रहे बड़े एक्सपीरियंसड एकेडमिशियन ने उन्होंने अपॉइंट किया। सो असी यह जानना चाहते सी डॉक्टर चीमा ने इस मामले दे विच काफ़ी इस सारे पीरियड काम किया है कि यह जानने के लिए कि इन्होंने दोनों मुद्दों के उत्ते बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी की गल कित्थे पहुंची है और सिख मैरिज एक्ट की गल कित्थे पहुंची है ये जूम मीट की जिस दे विच वाइस चांसलर जड़े ने बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी के असगर अली जैदी लगभग 2.5 घंटे की यह मीटिंग सी और एडिशनल सैकटरी क्योंकि इस गल का ध्यान रहे कि पोलीटिकल अपॉइंटीज या पोलीटिकल लोग तो आते चले जाते हैं जोड़ा असल पार्ट एवैक्यूज प्रॉपर्टी टैसट ट्रस्ट बोर्ड है उदे कोल है उदे ही जी ईवन पाकिस्तान सिख गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी जी कि गुरद्वार के अंदर सिख रहत मर्यादा के मुताबिक ही काम करती है पर कुल जोड़ा स्ट्रक्चर है वो इन्हों है और इंडियन किमें मिस इनफॉर्मेशन भी फैलाते हैं जिमें हूँ जिमें करतारपुर साहब का एक अपना उन्होंने बोर्ड क्योंकि फौज की कंस्ट्रक्शन कंपनी जी फौज की होंगी है उन्होंने उन्हों बिल्ट किया तो उन्होंने जो चार्ज शिफ्ट किया और एडिशनल सैकटरी जड़े इस वे वैक्यूज ट्रस्ट बोर्ड के ने उन्होंने ही वह चेयरमैन लाया तारक साहब तो इंडियन मीडिया ने बड़ा प्रोपेगेंडा किया कि जी वो तो गुरद्वारा कमेटी की वजूद मिटा दिता है वो सारा प्रबंध वो लैता वो तो कुछ सिख मैंबर भी नहीं है हालांकि वो कलैरिटी उदों भी उन्होंने वालों आई लेकिन अज भी जो ये साड़ी जूम मीटिंग हुई इस बारे तारक साहब ने जड़े जिन्होंने 2 साल लगभग उत्थे करतारपुर प्रोजेक्ट नूं कंप्लीशन तक पहुँचाया उन्होंने ब्रीफ किया कि भाई ये किवें है सिर्फ एक टैक्निकल इशू है क्योंकि वो रिलेटिड बाकी बिल्डिंग्स और सरकारी प्रॉपर्टीज भी ने पर गुरद्वारों के अंदर सारा जड़ी मर्यादा है जो कंट्रोल है वो पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को है और ये पहली बार हालां इन्हां दे असीं ये देखे कि कल्ले रमेश सिंह अरोड़ा ही नहीं महिंद्रपाल सिंह जेडे इस वेले पार्लियामेंट्री सैकटरी ने गवर्नर पंजाब दे नाल वो भी उस जूम दे विच सन रमेश सिंह अरोड़ा जेडे ने एक्स उन्हां दे रहे ने लैजिस्लेचर स्टेट असैम्बली दे वो भी सन और अमीर सिंह जेडे पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे प्रधान ने वह भी सन और वाइस चांसलर जड़े ने असगर अली जैदी साहब और एडिशनल सैकटरी तारक साहब ये अखीर तक जड़े ने रहे और इस सारे च जड़े सारे नुमाइंदे से उन्होंने वारी वारी बोलन का भी मौका दिता गया ओपनिंग जड़ी है वो तारक साहब ने की और उन्होंने दस्या कि प्रोजेक्ट चल रहे हैं और असी ज़्यादा इंटरस्टिड सी इहदे नाल नाल दोनों ही मुद्दों से सुनने के लिए बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी और जदों उन्होंने असगर अली जैदी साहब जोड़े बड़े ही गंभीर और बड़े संजीदा इंसान लगे क्योंकि जूम मीटिंग तुम देख सकते हो हर एक दी जी है तस्वीर नू सो उन्होंने जी है उन्होंने कहा जी मैं इन 1.5-2 महीनों च की किया कि बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी जिदे नाल आलमोस्ट मेरे ख्याल मैं एग्जैक्ट फिगर क्योंकि मैं वो नोट्स भी लै रहा है 80 एकड़ जी है वह जमीन एक्वायर हो चुकी है और उसकी 4 दीवारी जड़ी है वो मुकम्मल कर ली गई है और उन्होंने सब तो पहला जड़ी है विजन स्टेटमेंट जड़ी उन्होंने दिती कि भी असी ये जड़ा नैचुरल सोशल एंड बिहेवियरल साइंसेज फॉर ऑल कम्युनिटीज़ क्योंकि ननकाणा साहब नू डिस्ट्रिक्ट भी दा रुतबा भी दिता गया क्योंकि पहला ये जिला शेखुपुरा का हिस्सा सी
और जदों परवेज़ इलाही जिहड़े हुण स्पीकर ने पंजाब असैम्बली दे वो चीफ मिनिस्टर सन पंजाब दे उस वेले ननकाणा साहब नूं, पर यह पछड़िया होया जिला एजुकेशन के लिहाज नाल जां दूजे। सो जिहड़ी विजन है और जिहड़ा सारा सी कि भी यह कल्ली यूनिवर्सिटी जिवें होर दर्जना यूनिवर्सिटीज़ ने उन्हां वांग नहीं होएगी, ये इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी और क्योंकि इंग्लैंड की प्रमुख यूनिवर्सिटी के डॉक्टर गुरनाम सिंह भी इस सन और जिहड़ा विजन सी कि जिवें ऑक्सफोर्ड है, हार्वर्ड है और इस लैवल कैम्ब्रिज है, ये साडा विजन है कि गुरु नानक बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी इस लैवल दी होए जिहदे च लोकल स्टूडेंट्स नूं भी जिहड़ी है बेस्ट एजुकेशन मिले, लेकिन इंटरनेशनली भी असी अपने बच्चे बच्चियां उत्थे भेजिए और यूनीक तरीके दे नाल। अज यूनिवर्सिटियां तां गुरु नानक साहब दे नां ते कई ने, चेयर्स दर्जना यूनिवर्सिटीज ने, लेकिन जिहड़ियां विद इन भारत दे मैप च ने उहदे च तां उह हिंदुत्ववाद दे रंग च रंग के सिख फिलासफी नूं पेश कीता जा रहा है और बहुत सारे जिहड़े उहदे च पार्टिसिपेंट सी उहनां दा कहना सी कि भाई इहनूं जिहड़ा एक सिख यूनीक आइडेंटिटी दे तौर ते होए, और उन्होंने असगर अली साहब ने यह कहा कि भी ये कम्युनिटीज़ लई है रीसर्च एंड एजुकेशन, ये दो इस दे जिहड़े ने बेसिक इस विजन स्टेटमेंट का हिस्सा ने, पीस इंटरफेथ और कन्फलिक्ट रेजोल्यूशन, ये भी एक डिफरेंट लैवल्स के उत्ते इस नाल संबंधित डिपार्टमेंट्स होणगे। और उन्होंने कहा कि भी जिहड़ा असी मार्केट ओरिएंटेड जिहड़ियां ने कोर्सेज वो भी शुरू करांगे तां कि जिहड़े अनइम्पलॉयड ने उन्हां नूं भी जिहड़ा वो रुजगार का साधन होए और एंटरप्रेन्योरशिप जिहड़ी है उस नूं एनकरेज किया जाए, और ये जिहड़ा रिपोजिटरी ऑफ नॉलेज होए यूनिवर्सिटी और उहदे लई सिख हैरीटेज एंड पंजाबी लैंग्वेज एंड सिख म्यूजिक, इस दे उत्ते स्पैशल जिहड़े ने वह डिपार्टमेंट्स की गल होएगी। इस दे उत्ते हर एक ने अपनी इनपुट दित्ती और डॉक्टर चीमा ने इस दे उत्ते फिर यह भी कहा कि भी एक कंड्यूसिव होए जिहड़ा एनवायरनमेंट तां कि जिहड़ी एकेडेमिक यूनीक सिख फिलोसफी है उस नूं जिहड़ा उह स्पेस मिल सके नॉट। और उन्होंने कहा भी बिल्डिंग इंपॉर्टेंट नहीं होंदी, प्रोग्राम इंपॉर्टेंट होंदे ने, और उन्होंने कहा भी जिवें इस्लामिक यूनिवर्सिटी है इस्लामाबाद दे विच जां साउथ कोरिया जिथे बुद्धिज्म नाल रिलेटेड यूनिवर्सिटी है क्योंकि असगर अली जैदी साहब उत्थों आए ने, सो उन्होंने उन्होंने हवाला भी दिता है। और ये उहदे च नाल दे नाल उन्होंने कहा कि भी असी तुहाडे भी जिहड़ा तुसी प्रपोजल सुजैशनज इस मामले दे विच दे सकदे हो, उन्होंने अपनी परसनल ईमेल भी शेयर की। सो मैं घड़ी वाल देख रहा और मैं ये दसना चाहुंदा कि भी इस दे विच जिन्हां दीआं प्रेजेंटेशन सन उन्हां दे मैं घट्टो घट जरूर मैनशन करना चाहुंदा कि भाई कौन कौन इस दे विच प्रमुख तौर दे उत्ते जिहड़े शामिल होए, उन्हां दे विच असीं देखदे हां जिवें मैं जिक्र कीता कि बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी दे वाइस चांसलर असगर अली जैदी साहब तो बाद डॉक्टर प्रितपाल सिंह कोआर्डीनेटर अमेरिकन गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, उन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन दिती। डॉक्टर साहब ने दस्या कि किवें सिख मैरिज एक्ट जिहड़ा अज होन दे विच आया, किवें 2006 तो इस दे लई एफर्ट होए, किवें ये एज ए ऑर्डीनेंस अफसर है अफजल हैदर जिहड़े मुशरफ दी कैबिनेट च ला मिनिस्टर सन उन्होंने जिहड़ा एज ए ऑर्डीनेंस इहनूं जारी कीता सी, और डॉक्टर प्रितपाल सिंह होरां दी इक यूनीक कंट्रीब्यूशन है अमेरिकन गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दे नाते भी और पाकिस्तान च पिछले लगभग 20 साल तो ज़्यादा वक्त तो उन्होंने वक्त उत्थे गुजारिया, और अज जिथे असी एक प्रॉपर सैटअप देखते हैं वो उहदे च डॉक्टर साहब की बहुत वड्डी कंट्रीब्यूशन है, और डॉक्टर साहब नूं सारे ही माण की नज़र नाल देखते हैं। ये गल सर अमीर सिंह पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान उन्होंने भी अपने कमेंट के कही, और डॉक्टर चीमा ने अपने एड्रैस उन्होंने पिता समान कह के एड्रैस किया और सारे ने ही उन्होंने नाम माण के नाल रहा। सो असी समझते हैं कि अमेरिकन गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की इस सारे दे विच आने वाले पीरियड च भी बहुत वड्डी कंट्रीब्यूशन होएगी इस नूं कामयाब बनाने दे विच। डॉक्टर चीमा ने इस नूं कंडक्ट कीता और ये वाइस चांसलर साहब और तारक साहब उसका हिस्सा सन, रमेश सिंह अरोड़ा जिहड़े लैजिस्लेचर रहे ने उन्होंने सिख मैरिज एक्ट जिहड़ा आलमोस्ट पास हो चुका, उन्होंने कहा भी COVID-19 करके इहदे च रुकावट आई है, जिहड़े होर रेगुलेशन सैट करने ने,
सो जिहड़ा ननकाणा साहब साका दी 100वीं वरेगंढ है 21 फरवरी 2021 नूं होएगी उदों जिथे बाकी उहनूं सैलीब्रेट किया जाएगा उत्थे नाल उन्होंने कहा 5 सिख जोड़ियां दा आनंद कारज उत्थे होएगा सिख मैरिज एक्ट दे थल्ले उहनूं रजिस्टर किया जाएगा और गवर्नर हाउस सद के उन्हां नूं ऑनर भी किया जाएगा और उन्होंने होर भी सारियां डिटेल्स दित्तियां कि इह किवें जिहड़ा एक यूनीक होएगा दुनिया च पहली किस्म दा महेंद्रपाल सिंह जिहड़े करंट पार्लियामेंट्री सैकटरी ने उन्होंने इस दे उत्ते 551 साल गुरु नानक साहब दे प्रकाश पुरब ते मुबारक दित्ती और उन्होंने ये दस्या कि भी किवें रूल फाइनलाइज किए जा रहे हैं और ये जिहड़ा जिहड़ी 5 जोड़ियां दियां लावां और ये सारी भी ब्रीफिंग उन्होंने की और डॉक्टर चीमा ने भी TV 84 की शलाघा की क्योंकि असी ये हमेशा ये कह मैं भी उन्होंने कहा अपनी प्रेजेंटेशन वेले कि भी कोई भी मिस इनफॉर्मेशन इंडियन मीडिया जो फैलांदा है साल का किया काम पिछे चला जाता है भी तुसी अपना कोई स्पोक्सपर्सन रखो जिहड़ा कि जदों कोई मिस इनफॉर्मेशन हुंदी है तुहाडा जिहड़ा डिपार्टमेंट है उहदे वल्लों तुहाडी पोजीशन बड़ी क्लीयर होए और इस सारे दे विच असी देखते हैं फिर अमीर सिंह प्रेजिडेंट पाकिस्तान सिख गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी वो बिल्कुल शाम का वक्त सी ननकाणा साहब के बाहर बैठे सी लॉन्च और पिछे जिनी देर गलबात चलती रही ननकाणा साहब के असी दीदार भी करते रहे और उन्होंने पाकिस्तान सिख गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी और किवें बनी दी बैकग्राउंड भी दित्ती साडे वीर मनवीर सिंह जिहड़े TV 84 के ब्यूरो चीफ ने कैनेडा तो पहली बार ये शामिल होए उन्होंने सिख मुसलमान सांझां दी गल भी की और नाल दी नाल उन्होंने कहा कि भी इस गल तो असी खबरदार रहीए कि किवें इंडियन एजेंट भी इस वड़ सकते हैं सर गुरप्रीत सिंह बहरीन तो जिन्हां दी किताब का जिक्र TV 84 ते हुंदा है जो ऐड चलती है उन्हां दी और उन्होंने भी ये कहा कि भी पुजारीवाद के खिलाफ ये जिहड़ी प्रीस्टली क्लास करप्ट हुंदी है उन्होंने कहा भी साका ननकाणा साहब की जड़ च भी यही पुजारीवाद है इस दे खिलाफ आवाज उठे और भारत तो ग्लोबल सिख कौंसल दे गुरप्रीत सिंह होरां ने यह कहा कि भी डायस्पोरा सिखा ठीक मैसेज आना चाहिए और उन्होंने कहा भी जिहड़ा गुरमत संगीत है बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी जो जिहड़े गुरु साहब दे वेले वरते जाते साज सी हारमोनीयम तो 20वीं सदी च आया कि उहदे च तौस भी है रबाब भी है सरंदा भी है इन्हां दी पुरानी रवायत दे मुताबक इसका इस्तेमाल होए फिर अमृत कौर गिल और ये एक चंगी गल सी कि यंगस्टर्स नूं ये बच्ची साडे वीर जसवंत सिंह होठी उन्हां दी दोती है उन्हें अंग्रेजी दे विच प्रेजेंटेशन दित्ती और उन्हें एप्रीशिएट कीता इसे तरह अर्शदीप सिंह PhD स्टूडेंट ने जिहड़ी है आयोवा दे विच उन्होंने भी अपनी प्रेजेंटेशन दित्ती हरदीप सिंह आस्ट्रेलिया तो चरणजीत सिंह आस्ट्रेलिया तो प्रोफेसर गुरनाम सिंह जिहड़े यूनिवर्सिटी ऑफ वैरिक UK च ने उन्होंने भी अपनी प्रेजेंटेशन दित्ती और उन्होंने कहा भी साड़ी सिखा और मुसलमाना दियां सांझां ने इन्हां नूं अगे तोरना बनता है सर गुरतेज सिंह साबका IAS चंडीगढ़ बेस्ड ने जिन्हां ने सिख मैरिज एक्ट का पहला खरड़ा लिखा जिहड़ा 2006 दे विच उन्होंने पेश किया उन्होंने ये दस्या भी किवें एक कंप्लीट डॉक्यूमेंट है और उन्होंने ये भी कहा भी इस किस्म का ऐप्स वगैरह भी बनाईया जाण कि जिवें उर्दू च लिखा जाता है उन्होंने असी नहीं पढ़ सकते साड़ी गुरमुखी उधर नहीं पढ़ी जा सकती तो अजकल जिहड़ा इस नूं एक दूसरी जबान च मूव करन वालियां जिहड़े ने प्रोग्राम लिखे हुए ने रणजीत सिंह सराय एडवोकेट UK उन्होंने जिहड़ा जिथे डॉक्टर चीमा का शुक्रिया अदा किया उन्होंने ये कहा कि भी यूनिवर्सिटी दे विच एक लॉ डिपार्टमेंट भी होए और मैं अपनी प्रेजेंटेशन च गल उहदे नाल होर भी जोड़ी कि लॉ डिपार्टमेंट दे नाल ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट भी होए डॉक्टर दलवीर सिंह पन्नू जिन्होंने किताब भी उन्होंने रिलीज़ पिछले दिनों हुई है द सिख हैरीटेज विदाउट बॉर्डरस उन्होंने पाकिस्तान कई साल ला के रिसर्च की है उन्होंने कहा कि भी ये जिहड़ियां सांझां ने दोनों कौमां दियां इन्हां नूं अगे वधाउण दी लोड़ है सर गुरदीप सिंह कुंदन स्विट्जरलैंड तो जिहड़े जिन्होंने अपने बड़े क्रिएटिव सुझाव दिते सर जसवंत सिंह होठी अमेरिकन गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रेजिडेंट साडा यंगस्टर बच्चा करणदीप सिंह इन्होंने वर्जीनिया तो ज्वाइन किया और कल्चरल डिप्लोमेसी इन्होंने कहा कि जी अजकल कल्चरल डिप्लोमेसी कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम भी साडा हिस्सा होए
और इस तरह हरप्रीत सिंह सिडनी तो ना हरप्रीत सिंह संधू सिख कॉकस उन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन दी। हरजीत सिंह हॉलैंड तो जोगा सिंह यूके तो जड़े पिछले 30 साल तो 35 साल तो पाकिस्तान के गुरुद्वार की सेवा संभाल में जुड़े हुए हैं। इस तरह गुरप्रीत सिंह यूके तो जड़े सेविंग पंजाब प्रोजैक्ट पाकिस्तान भी काम करते हैं। फिर मेरी प्रेजेंटेशन सी, फिर मिस्टर नदीम साहब सी जिन्होंने ये गल की कि किमें उन्होंने सैमीनार भी करवाया परशियन हिस्टोरियोग्राफी इन सिख हिस्टरी। तो तारक साहब ने जो एडिशनल सैकटरी ने अपने कंकलूडिंग रिमार्क दिते और उन्होंने ये कहा कि भी असी तुहाडियां उम्मीदां ते जरूर पूरे उतरांगे। सो असी जिथे डॉक्टर इकदार करामत चीमा उन्हों का शुक्रिया अदा करदे उत्थे खास तौर पर पाकिस्तान एवैक्यूएस ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड तारक साहब और जेडे वाइस चांसलर बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी के असगर अली जैदी साहब उन्होंने भी शुक्रिया अदा करते हैं। और मैं समझदा वी जिवें मैं शुरू च किया सी कि एक दरवाजा बंद हुंदा है ते 100 रब खोलदा है। पाकिस्तान च ये सिखां दी रेकग्निशन इस लैवल ते और ये क्रैडिट भी मौजूदा हकूमत नूं ही जांदा है और पाकिस्तान दे अवाम नूं। ये सब ता ही पॉसीबल है क्योंकि पाकिस्तानी अवाम दे विच सिखां दे लई बेपनाह मुहब्बत है। बाबा गुरु नानक उन्हां दे अपने ने, साडे लई तां पाक जमीन है ही है। साडा मक्का मदीना जिवें इमरान खान साहब ने 551वें प्रकाश पुरब दे अपने मैसेज कहा और ये पाकिस्तानी अवाम भी और जिवें सानू भी रिस्पोंस मिलदा है साडे जिहड़े प्रोग्रामां च जां साडियां वीडियोस च वड्डी गिणती व्यूअरशिप साडे पाकिस्तानी भैणां पर और साडा ये टीचा भी है क्योंकि होर बहुत सारे खित्यां च काम हो रहा है, बहुत सारे वीर भैणां जिहड़े ने ओह काम कर रहे ने। पर मैनूं ये लग्या भी ये एक ऐसा फील्ड है जिहदे च साडे दुश्मन ने जिहड़ी साडी सब तों वड्डी स्ट्रेंथ सी जिहड़ी ओह तौहीद दी सांझ दी एक आपसी सांझ जिहड़ी दो कौमां दी उहदे च बहुत वड्डा गैप पाया। सो असी पिछले लगभग 30 साल तो बाई कन्विक्शन भी और अपने दूसरे प्लेटफॉर्म्स तो भी कोशिश की पर हुण पिछले लगभग 8 साल तो TV84 एक ऐसा मीडिया है जिस दा एक फोकस है इस गल दे उत्ते। हुण तां गल बहुत अगे पहुँच गई लेकिन अजे भी असी समझदे हैं कि ये बड़ा जिहनूं कहिंदे ने कि डेलीकेट इशू है क्योंकि दुश्मन उत्थे वार करदा है जिथे उन्हें पता होंदा है कि वह बॉन्ड बनन नहीं देना उन्होंने। तो जे दुश्मन इस सब तो खतरनाक समझदा है सानू होर कोई गल समझ ना ही आए यही समझ आ जानी चाहिए है कि जी दुश्मन दे लई इन्नी खतरनाक हुण क्यों किसानां दी मूवमेंट नूं लै दे के शाहीन बाग नाल जोड़ रहे ने। जे वह बीबी बानो उत्थे 82 साल पहुँच जाते हैं उन्होंने सब तो ज़्यादा तकलीफ हो रही है। तो मतलब है भी यही साड़ी सब तो वड्डी स्ट्रेंथ भी है। और मैं अगेन पाकिस्तान दी हकूमत अवाम सब दा ही साडे शुक्रिया अदा करदे हां। जी डॉक्टर साहब मैं ब्रेक ते नहीं जावांगी, मेरे ख्याल च तुसीं अज दा विचार साडे दर्शकां नाल सांझा कर दो क्योंकि अज दा जो अपना लास्ट वाला इशू है ओह तां नहीं डिस्कस हो पाएगा इन्ने टाइम दे विच। मेरा ख्याल है कि भी अज दे विचार ते तुसीं चले जाओ। चलो तुसीं मेरा ख्याल है इहनूं कंक्लूड ही कर दिंदे हां, अज दे विचार च भी वक्त लगेगा। मैं ये समझदा कि भी इसे ही मुद्दे दे उत्ते मैं थोड़ा एलैबोरेट कर दिंदा जिहड़ी इस सारे चों पहली गल तां 2.5 घंटे च एक बड़ी क्रिएटिव गलबात सी। बहुत सारे ये मैं जिन्हां दे नां लए ने ये सिर्फ स्पीकर सन जिन्हां ने अपनी प्रेजेंटेशन दित्ती पर होर बहुत सारिआं दी पार्टिसिपेशन सी। और डॉक्टर चीमा जिहड़े कि एक सैल्फलैस तरीके दे नाल उन्हां दी जदों प्रेजेंटेशन हुंदी है तो कई बार जे तुसीं देखो ना उन्हां वल तो बहुतिया लगता भी इदा दिया गलों का कोई सिख स्पीकर नहीं करता कद क्योंकि ये दिलों मुहब्बत है। और जो मैं अज भी अपनी प्रेजेंटेशन च मैं उन्होंने कहा जी असी बीते इतिहास च भाई मरदाना जी की गल करते हैं कि गुरु नानक साहब की बाणी भाई मरदाना जी की रबाब गुरु अर्जन साहब ने साई मियाँ मीर नू पालकी भेज के लाहौरों सद्या हरिमंदर साहब का नींह पत्थर रखण दे लई जां पीर बुद्धू शाह जेडे पंगाणी दे जंग दे विच आउंदे ने अपने पुत्रां ते मुरीदां नाल उन्हां दे 3 पुत्र और 400-500 मुरीद शहीद हुंदे ने। पहली जंग है गुरु गोबिंद सिंह साहब दी जिंदगी दी जिहदे च इक पासे 22 धार दे पहाड़ी राजे ने सारे उहदे वारस ब्राह्मणवाद दे उन्हां दी फौज
इधर सिखा मुसलमाना का खून सांझा डुलद है और पीर बुद्धू शाह जिन्होंने गुरु साहब अपने केसां दा कंगा और उदे च केस भी ने जड़े उसनू पवित्र अड़े वो उन्होंने ये मंगते ने बुद्धू शाह कि यह मैनू तुसी भेट करो। अच्छा। और फिर नबी खान गनी खान जड़े दो पठान भरा गुरु साहब नू जड़ा उच्चदा पीर बना के उस घेरे चो लैके जाते हैं और गुरु साहब की हथ लिखत हुक्मनामा जड़ा वो जदों भेजते ने उन्होंने जदों गुरु साहब बाहर चले जाते हैं और बाद च उन्होंने जेडे उन्होंने परिवार वालों को अजे भी उन्होंने परिवार के जी पाकिस्तान च ने तो उदे च क्या होया कि तुसी मेरे नबी खान गनी खान तुसी मेरे बेटे हो। अच्छा। और मैं देखदा हाँ बेशक जदों असी सिख दे नाते अमृत छकते हैं असी ये दोहराया जाता है कि अज तो साढ़े पिता गुरु गोबिंद सिंह माता साहिब कौर ते वासी आनंदपुर दे पर जे गुरु साहब वालों बेटा लफज़ का इस्तेमाल जिन्होंने एडिशनली क्या तो जी रंगरेटे गुरु के बेटे देखते हैं तो नबी खान गनी खान ये गुरु के बेटे सो ये जड़ी असी सांझ सी भरावां दी उन्हूं किवें दुश्मन ने टू द हिल्ट प्ले किया किस किस्म का प्रचार नैगेटिव किया और मैं समझदा भी बाकी ये गुरु की रहमत हुंदी है वक्त दे विच किदे तो किदे सिर ते हथ रख के गुरु सेवा लैंदे ने सो मैं समझदा भी ये एक पॉजिटिव दौर हालांकि इहदे विच बहुत सारे वो करैक्टर ने पाकिस्तान दे विच जिन्हां दी या सांझा सिख परिवारां दे नाल 47 तो पहलां दियां और एक गल जिहड़ी इहदे विच खूबसूरत है मैं देखदा कि पाकिस्तान च भावें आपस चो लड़न सियासी पार्टियां कोई एक है कोई दूसरी है फौजी राज आ गया जां सिविलियन आ गया जां ईवन जिहड़ियां उहनां दियां धार्मिक जमातां भी ने लेकिन जदों सिखां दा इशू आंदा है सारे ही सिखां नूं प्यार करदे ने और यही कारण है कि 84 तो बाद जदों सचमुच दरवाज़ा खुल्लिया डायस्पोरा सिखां दा जाना शुरू होया तो वह हर हकूमत ने जे अज असी बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी की हकीकत की गल कर रहे हैं जेडे जिदे वाइस चांसलर जड़े ने वो बनाए जा चुके ने और सिख मैरिज एक्ट जिहड़ा पंजाब असैम्बली ने यूनैनीमसली पास किया ईवन इस्लामिक जथेबंदियां ने उन्हें सपोर्ट किया तो जाहिर है असी उस पासे वल जा रहे हैं जिहड़ा गुरु ने रस्ता रखे कि जे भारत ने इस किस्म का साढ़े नाल सलूक करके अज भी साढ़े लखां किसान बैठे ने किस किस्म का एक नवा जेनोसाइड भी दी भी बिगनिंग हो सकती है पर इधर जिहड़ी है कल्ली रे ऑफ होप नहीं सूरज चढ़े वैसे तो कहंदे ने भी चढ़दे हो चढ़दा है पर असी समझदे हैं भी सिक्खी दी आन शान दा सिक्खी प्राइड दा सिक्खी होप दा सूरज साढ़े लहंदे पंजाब वालों चढ़ रहा है साढ़े पाकिस्तान दी पाक धरती वालों चढ़ रहा है सो असी सारयां दा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं जी राज साहब तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया तुसीं अज दे अहम इशू साढ़े दर्शकां नाल सांझे कीते ने सो इत्थे लैणे अपने व्यूअर्स कोल इजाजत व्यूअर्स साढ़े प्रोग्राम दा समां इत्थे समाप्त हुंदा है तुसीं अपनी राय ते सुझाव सानूं भेजणा भुलना साढ़े इस पते ते sos@tv4.tv ते असीं अपने अपना प्रोग्राम लैके फिर दोबारा तुहाडे रूबरू होवांगे तद तक लई मैनूं ते अपने नाल सुणा गया तो देखती रहो TV84 बुला दिओ फतेह वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह रब राखा।